وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من كتاب يسكن ونحن نسبح به ونقدس به قال إني أعلم ما لا تعلم وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال بتا رہی ہے سب اس منٹ ہو گیا تھا پتا نہیں آواز آ رہی ہے السلام علیکم جی سر آ رہی ہے ہم یہاں پر پہنچے تھے بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ کے انعامات کا تذکرہ ہے اور اس میں سے وہ انعامات کا تذکرہ ہو گیا تھا پہلا تذکرہ پہلا انعام یہ تھا کہ کنتم امواتا فاحیا تم سب مردہ تھے معدوم تھے اللہ نے تم سب کو وجود بخشا زندگی دی اور دوسرا انعام یہ تھا کہ هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا تمہارے لیے زمین میں جو کچھ ہے اس کو تمہارے فائدے کے لیے پیدا کیا اس آیت کے اختتام پہ کہا تھا وہ ہوا بکل شیء علیم آیت نمبر 33 کے آخر میں دیکھیں وہاں پر کہا تھا وہ ہوا بکل شیء علیم اب اگلا جو انعام ہے اس کے اندر یہ بات بھی پتہ چل جائے گی کہ فرشتے جو ہیں وہ بکل شیء علیم نہیں ہیں فرشتہ بھی کلی شہین علیم نہیں ہے یہ رب کا دونوں آیات میں کہ پیچھے کہا وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ اب اگلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ اپنے انعام کا تذکرہ بھی کریں گے اور اس کے ضمن میں آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ فرشتوں سے علم کلی کی نفی ہوگی کہ فرشتے بھی کلی شہین علیم نہیں ہیں تو اللہ رب العزت نے کہا کہ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً یہ ہم نے پڑھ لیا تھا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا تو اللہ تعالیٰ نے پھر آدم کی فوقیت اور برتری کو ظاہر کرنے کے لیے آدم کو تعلیم اسماء دی یعنی کہ ان کو جو ہے وہ الاسماء کی تعلیم دی السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام سر آیت نمبر 23 کی تفسیر نہیں پڑھی تھی صرف ترجمہ پڑھا تھا اچھا چلیں ہم پڑھ لیتے ہیں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً اور جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا کہ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً کہ میں زمین میں خلیفہ جو ہے اس کا وہ بنانے والا ہوں پیدا کرنے والا ہوں تو قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ تو فرشتوں نے یہ سوال کیا کہ کیا آپ ایسی ذات خلیفہ بنانے لگے ہیں کہ جو زمین میں فساد کرے گی اور خون بہائے گی تو حالانکہ ہم جو ہے وہ آپ کی تسبیح بھی بیان کرتے ہیں آپ کی تحمید بیان کرتے ہیں آپ کی تقدیس بیان کرتے ہیں تو اللہ رب العزت نے کہا انی اعلم ما لا تعلم کہ میں جو چیز جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے یعنی کہ اس خلیفہ کو بنانے کے ذریعے جو میری حکمت ہے اور جو میرے مقاصد ہے جو ایک پورا امتحان کا سلسلہ ہے اور پھر اس کی بنیاد پہ جنت اور جہنم کا سلسلہ ہے جزا اور سزا ہے انبیاء ہیں فرشتے جو ہے وہ ان کے ذریعے فرشتوں کے ذریعے ان انبیاء پر کتابیں نازل کرنی ہے پھر یہ انسان دو گروہوں میں تقسیم ہوں گے مومن ہوں گے اور کافر ہوں گے پھر ان کے درمیان جو ہے وہ مقابلہ ہوگا اور یہ پوری ایک سکیم ہے پوری ایک آسمانی سکیم ہے تو فرشتوں کو کہا کہ تم نہیں جانتے جو میں جانتا ہوں اب یہاں پر بعض لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ فرشتوں نے اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر اعتراض کیا تو یہ اعتراض نہیں ہے بلکہ یہ سوال ہے اور سوال اس طرح ہے کہ جس طرح مثال کے طور پہ کوئی استاد جو ہے وہ کسی آیت کے اندر یا کسی چیز کے بارے میں دو جو ہے وہ توجیحات بیان کرے اور ایک توجیح کو دوسری توجیح کے اوپر ترجیح دے کہ یہ کہے کہ ایک پہلی توجیہ جو ہے وہ زیادہ راجے ہے تو کیا شاگرد اگر یہ پوچھے کہ اس کی وجہ ترجیح کیا ہے تو کیا یہ اعتراض ہے یہ اعتراض نہیں ہے ٹھیک ہے تو اسی طرح فرشتوں نے یہاں پر وجہ ترجیح پوچھی ہے یعنی کہ ہم جو ہے وہ آپ کی پاکی بھی بیان کرتے ہیں آپ کی حمد بھی بیان کرتے ہیں آپ کی تقدیس بھی بیان کرتے ہیں تو کیا مزید بھی کسی مخلوق کی ضرورت ہے مزید کسی مخلوق کو خلیفہ بنانے کی ضرورت کیا ہے ٹھیک ہے تو انہوں نے اسی لیے یہ سوال کیا یعنی کہ یہ اعتراض نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے فیصلے فرشتے اس چیز سے پاک تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ انی اعلم ما لا تعلمون کہ میں جانتا ہوں وہ چیز کہ جو تم نہیں جانتے اور اس سے کیا مراد ہے اس سے مراد یہی ہے کہ انسانوں کو پیدا کر کے جو پورا ایک اللہ تعالیٰ کی سکیم ہے اور اللہ تعالیٰ کی
सर मैंने ये पूछा था कि खलीफा एक्चुअली क्या है, कि जमीन में खलीफा बनाने की जरूरत क्यों क्यों पेश आई? क्या उधर पहले से कोई मखलूक थी जिनको गाइड करने की जरूरत थी, या क्योंकि हजरत आदम अलैहि सलाम तो पहले इंसान थे ना? जी, पहले ही इंसान थे। इधर दरअसल खलीफा का एक लफ्ज को हमारे जहन में, खलीफा का लफ्ज एक इस्तेमाल होता है उर्दू के अंदर, ठीक है। तो हम जब अरबी के अंदर लफ्ज खलीफा पढ़ते हैं तो हमारा जहन फौरन उस उर्दू वाले खलीफा की तरफ चला जाता है, ठीक है। हालांकि ये अरबी वाला खलीफा है, उर्दू के अंदर किसी लफ्ज का इस्तेमाल होना ये जरूरी नहीं है कि अरबी के अंदर भी उसी खास उसी माना के अंदर वो इस्तेमाल होता हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि खलीफा का माना यह है कि ऐसी मखलूक जो कि एक दूसरे के बाद आने वाली होगी, एक दूसरे के बाद जमीन पर जगह लेने वाली होगी। या फिर खलीफा का माना क्या है, ऐसी मखलूक जो कि फैसला करने वाली होगी। तरह अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में कहा है, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्दि फहकुम बैन अन्नास, ऐ दाऊद हमने आपको जमीन में खलीफा बनाया है तो आप क्या करें, लोगों के दरमियान फैसले करें। तो खलीफा के माना के अंदर जो है वो मुख्तलिफ मानी है, लेकिन बेहतर माना यही है कि ऐसी मखलूक जो कि एक दूसरे के बाद या के बाद दीगरे एक दूसरे की जगह लेती है, ठीक है। यानी कि हमारे जो फोर फादर्स हैं, जो हमारे परदादा थे वो नहीं रहे, उसके बाद हमारे दादा आ गए, और फिर हमारे दादा नहीं रहे और उसके बाद अगली नस्ल आ गई, और अब कल हम नहीं होंगे और हमारे बाद अगली नस्ल होगी, अगले लोग होंगे जो कि इस जमीन के वारिस बन जाएंगे। तो खलीफा का माना ये है। तो قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك। अल्लाह ताला ने कहा इन्नी अअलमु मा ला तअलम وعلم آدم الأسماء। जी पूछिए। सर ये तो जी हाथ का लफ्ज आपने इस्तेमाल किया, जरा इसको किस तरह दो तो जी हाथ। तौजीह का मतलब होता है पॉसिबिलिटीज, ठीक है। यानी कि अगर किसी एक आयत के अंदर दो तरह से माना हो सकता हो, तो हम कहते हैं इस आयत के माना के अंदर दो तौजीहात हैं, यानी कि बाज़ उलमा ने एक माना किया है, बाज़ उलमा ने दूसरा। तो सर ये जो आपने फरिश्तों के सवाल के मुताबिक बात की है, तो इसको आपने कहा ना कि उस्ताद ने अगर दो तौजीहात पेश किए तो और पहली तौजीह को प्रेफरेंस दे तो सजेस्ट पूछ सकता है। जी, सवाल मैं आपका समझा नहीं शायद सही तरह, आप एग्जैक्टली क्या पूछ रहे हैं? सर शायद सर मुझे इस बात की समझ नहीं आई, आपने जो बात बयान की है ना कि उस्ताद अगर दो तौजीहात पेश करे और पहली तौजीह को प्रेफरेंस दे तो शागिर्द पूछ सकता है, जी, ये आपने जो बात की है देखें इस बात की समझ नहीं आई मुझे। बात यह है कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों को कहा कि मैं जमीन में खलीफा बनाने लगा, ठीक जी है। अब फरिश्तों ने सवाल ये किया है कि जब हम आपकी पाकी भी बयान करते हैं, आपकी तहमीद भी बयान करते हैं, आपकी तकदीस भी बयान करते हैं, यानी कि हम आपकी हर बात को मानते हैं, हम आपकी पाकी बयान करते हैं, हर वक्त आपकी इबादत जो है वो उसमें लगे रहते हैं, तो फिर एक दूसरी मखलूक पैदा करने की जरूरत क्या है? यानी कि आखिर क्या वजह है कि वो मखलूक आप क्यों पैदा कर रहे हैं जबकि हम वो आपकी फरमाबरदारी भी करते हैं और हम आपकी तस्बीह और तहमीद भी बयान करते हैं, ठीक है। तो ये अल्लाह ताला के फैसले पर एतराज नहीं है, बल्कि ये सवाल है कि जब हम एक ऐसी मखलूक की सूरत में मौजूद है जो ना आपकी नाफरमानी करती है, आपके हर हुक्म को मानती भी है, तो फिर एक और मखलूक को पैदा करने की क्या जरूरत है? मतलब मैं ये बात आपको समझाना चाह रहा हूँ कि ये अल्लाह ताला के फैसले पर एतराज नहीं है, बल्कि ये सवाल है कि आखिर उसकी क्या जरूरत है जबकि एक ऐसी मखलूक ऑलरेडी मौजूद है जो कि आपकी मुती और फरमा बरदार। सर फिर आगे आपने कहा कि उस्ताद अगर दो तौजीहात पेश करे ये तो तो दो तौजीहात, उस्ताद ये से मुराद आपने अल्लाह ताला लिया है ना? नहीं, मैंने उस्ताद से मुराद अल्लाह ताला लिया, मेरे से गलती हो गई, मैंने ये बात कही। मैं वो एक और बात समझाना मकसद था कि बाज दफा अगर शागिर्द जो है वो किसी से उस्ताद से कहता है कि भाई आपने इस बात को क्यों तरजीह दी दूसरी बात के मुकाबले में, तो इसको हम ये नहीं कहते कि ये उसने उस्ताद पर एतराज किया, ठीक है। यानी कि ये पूछ ये सिर्फ ये हिस्सा जो है ना ये मेरा मकसूद था। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि मैं अल्लाह ताला को उस्ताद से तरजीह दे रहा हूँ और फरिश्तों को शागिर्दों से जो है वो तशबीह दे रहा हूँ, नहीं ऐसी बात नहीं है। मैं जो बात सिर्फ ये बात समझाना मकसद था कि ये सवाल करना आपने इस चीज को क्यों तरजीह दी है, ये उस्ताद पर एतराज जिस तरह नहीं है, इसी तरह फरिश्तों का ये सवाल करना कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आप एक दूसरी मखलूक को क्यों जमीन में खलीफा बना रहे हैं, ये भी अल्लाह ताला के फैसले पर एतराज नहीं। तो नुकद्दिसु का माना पूछा है भाई ने, नुकद्दिसु का माना है आपकी तकदीस बयान करते हैं, ठीक है। नुकद्दिसु लाम जो है ये जायदा है, तो नुकद्दिसु का हम आपकी तकदीस और आपकी पाकी बयान करते हैं, और
इसका माना ये भी हो सकता है कि नुकद्दिसु अनफुसना लका, यानी कि हम अपने आप को पाक साफ रखते हैं आपके लिए, आपकी इबादत करते हुए, दोनों मानी। लेकिन इसके अंदर तकदीस का माना है किसी की पाकी बयान करना या किसी चीज को पाक और साफ करना, इस माना में। वअल्लम आदम अल अस्मा कुल्लहा, और अल्लाह ताला ने आदम को तालीम कर दिए अल अस्मा कुल्लहा, जितने जरूरत के अस्मा थे सारे के सारे। सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति, और फिर पेश किया अरदहुम इनको, इन अस्मा के मुसम्मयात को, इन अस्मा के मुसम्मयात को। इस बात को जरा समझ लें कि एक होता है इसम और एक होता है मुसम्मा, ठीक है। इसम होता है वो नाम जो कि किसी चीज का रखा जाता है, और मुसम्मा वो चीज होती है जिसका नाम रखा जा रहा होता है। मसलन आपके सामने गिलास है पानी का, वो जो शीशे का ढांचा है उसको हम कहते हैं मुसम्मा, और वो जो इसका नाम है गिलास वो है इसका इसम, ठीक है। तो ये इसम और मुसम्मा के अंदर ये फर्क होता है। तो यहाँ पर सुम्मा अरज़हुम अलल मलाइकति, यहाँ पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों पर क्या चीज पेश की है, अस्मा को पेश किया है या मुसम्मायात को पेश किया है? मुसम्मायात को। मुसम्मायात को। ये बात बाकी सबको भी समझ आ गई है? जी सर। हाँ, ये दूसरे सेमेस्टर वाले फौरन बोलते हैं और पहले सेमेस्टर वाले जो है ना वो जवाब नहीं देते। जी सर, अभी जी ठीक है। तो सुम्मा अरज़हुम, अब यहाँ पर देखें अरज़हुम से मुराद क्या है, उन अस्मा के जो मुसम्मयात थे उनको फरिश्तों पर पेश किया। फ़क़ाला, और अल्लाह ताला ने कहा फरिश्तों से, अम्बिउनी, मुझे खबर दो कि अस्माई हाउलाई, इन मुसम्मयात के अस्मा की खबर दो। यानी कि अगर अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने अस्मा को ही पेश करते तो फिर सवाल किस चीज का था? बात आपको समझ आ रही है ना? यानी कि जो फरिश्तों के सामने जो पेश की है चीज वो मुसम्मयात है, और पूछा उनसे अस्मा का है। तो अम्बिउनी बि अस्माई हाउलाई, मुझे इन मुसम्मयात के अस्मा की खबर दो। इन कुंतुम सादिकीन, इन कुंतुम मुसीबीन, इन कुंतुम मुसीबीन, यानी कि अगर तुम अपने सवाल में दुरुस्त थे, अगर तुम अपने सवाल में दुरुस्त थे और तुमसे गलती नहीं हुई थी, तो फिर जरा मुझे इन मुसम्मयात के अस्मा बताओ। यहाँ पर सादिकीन का माना क्या है, इन कुंतुम सादिकीन का माना क्या है, मुसीबीन, यानी कि अगर तुमने दुरुस्त बात की है, अगर तुम दुरुस्तगी को पहुंचे हो, तो फिर मुझे जरा इन मुसम्मयात के अस्मा की खबर दो। तो यहाँ पर आप जरा ये देख लें, नोट कर लें कि ये जो सादिकीन का लफ्ज है या सिद्क का लफ्ज है, ये हमेशा सच के माना में इस्तेमाल नहीं होता, जो झूठ के मुकाबले में, जो झूठ के मुकाबले में है सच, हमेशा उस माना में इस्तेमाल नहीं होता। यहाँ पर हम सादिकीन से मुराद सच बोलने वाले, ये माना क्यों नहीं कर, ये माना क्यों नहीं कर सकते? फरिश्ते झूठ नहीं बोलते, फरिश्ते हमेशा सच्चे होते हैं। बिल्कुल, क्योंकि फरिश्ते तो ऑलरेडी मासूम है, तो फरिश्तों के अंदर किज़ब का तो सवाल नहीं है कि वो इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो और झूठे नहीं हो तो जरा ये बताओ, ठीक है। माना क्या है, अगर तुमने जो सवाल किया है और जो तुम्हारे जहन में इश्काल पैदा हुआ था कि किसी और खलीफा के पैदा होने की आखिर क्या जरूरत है, तो अगर तुम उस इश्काल में दुरुस्त थे और तुम उस इश्काल में तुम जो है वो हक बजानिब थे, तो फिर जरा बताओ कि इन मुसम्मयात का के अस्मा क्या है, ठीक है। तो अब ये इस बात को जब आप समझ लेंगे ना, तो आपके ऊपर बहुत सारे इश्कालात जो है वो खत्म हो जाएंगे। मतलब मिसाल के तौर पे कई मरतबा ऐसा होता है कि अहादीस में या दूसरी किताबों के अंदर किसी सहाबी के बारे में या किसी और शख्सियत के बारे में कोई दूसरे सहाबी कहते हैं कि कज़बा, कज़बा, यानी कि, और जो इंजीनियर मिर्जा साहब जैसे तर्जुमा करने वाले होते हैं वो कहते हैं कि देखा एक सहाबी दूसरे सहाबी को झूठा कह रहे हैं। हालांकि कज़बा जो है वो बहुत सारे मानी में इस्तेमाल होते हैं, और उसके अंदर से एक माना होता है अख्ता, यानी कि वो खता कर गया और वो दुरुस्तगी को नहीं पहुंच सका, उसको गलती लग गई। इसी तरह सिद्क जो है वो कभी किज़ब के मुकाबले में होता है, यानी कि झूठ के मुकाबले में, और कभी ये खता खता के मुकाबले में होता है, कभी ये अख्ता खता के मुकाबले में होता है कि बंदा जो है वो हकीकत को पहुंच जाए और गलती का इर्तिकाब ना करे, तो उसको भी कहा जाता है सादिक।
ठीक है, तो ये सिद्क का माना जो है ये सिर्फ सच के माना में इस्तेमाल नहीं होता, जिस तरह आपने इस आयत में देखा कि इनकुन तुम सादिकीन, यानी कि इनकुन तुम मुसीबीन, अगर तुम अपने बात में दुरुस्त थे, अगर तुम अपनी बात में हकीकत को पहुंचने वाले थे, तो फिर जरा इन मुसम्मयात के अस्मा को बताओ। फरिश्तों को समझ आ गई, फरिश्तों को समझ आ गई कि वाकई अल्लाह ताला की हिकमत जो है उस तक पहुंचना हमारे बस में नहीं है। वाकईतन ये अल्लाह ताला जिस मखलूक को अब जमीन में खलीफा बनाने वाले हैं, इसके इसको अल्लाह ताला जो है वो कुछ खसूसी इसको जो है वो तालीम देंगे, और वाकईतन ये इस बात की मुस्तहिक है कि जमीन के अंदर इसको खलीफा बनाया जाए और अल्लाह ताला की जो स्कीम है वो मुकम्मल हो। आलू, फरिश्तों ने फौरन क्या कहा, सुबहानक, ए अल्लाह आप पाक हैं, आप पाक हैं, यकीनन हमारी ला इल्मी और हमारी गलती है कि हमने ये सवाल किया, वाकईतन आपका जो इरादा और आपका जो फैसला है वो बिल्कुल हक है। सुबहानक, ए अल्लाह आप पाक हैं, ला इल्मा लना, हमें तो कोई इल्म नहीं है, हमारे पास तो कोई इल्म नहीं है, इल्ला मा अल्लमतना, मगर वही जो आप हमें तालीम दे दें, हमें तो कोई इल्म नहीं है, हमें तो किसी बात की खबर नहीं है, मगर वो कि आप जिसकी हमें तालीम दे दें। इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, क्योंकि अल अलीम और अल हकीम तो बेशक आप ही हैं, आपके अलावा कोई और अल अलीम और अल हकीम नहीं है। अल अलीम से मुराद ऑल नोइंग, हर तरह का इल्म रखने वाला, वो जात जिसका इल्म जो है वो कामिल हो और अकमल हो, और अल हकीम से मुराद वो जात के जो जिसके तमाम तर फैसले हिकमतों पर मबनी हो और जो हिकमत के बगैर जो है वो किसी चीज़ का फैसला ना करती, वो जात। तो قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم, अब आदम के आदम की बर्तरी को साबित करने के लिए अब आदम से आदम को कहा कि أنبئهم بأسمائهم, अब जरा इन फरिश्तों को इन मुसम्मयात के अस्मा के बारे में खबर दो। فلما أنبأهم بأسمائهم, जब أنبأهم, जब आदम ने खबर दे दी फरिश्तों بأسمائهم उन मुसम्मयात के अस्मा की, तो قال ألم أقل لكم, अल्लाह ताला ने फरिश्तों से कहा कि क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था, इन्नी आलमु गैब अस्समावाति वल अर्ध, बेशक मैं जानता हूँ आसमानों और जमीन में जो कुछ भी गैब है उसको मैं ही जानने वाला हूँ, जो कुछ तुम्हारे से गैब है, जो कुछ तुम्हारे से पोशीदा है, मैं उसको जानने वाला हूँ। व आलमु मा तुबदूना व मा कुंतुम तक्तुमून, और जो कुछ तुम जाहिर करते हो उसको भी मैं जानता हूँ, तुबदूना जो कुछ तुम जाहिर करते हो, व मा कुंतुम तक्तुमून, और जो कुछ तुम छुपाते हो उसको भी मैं जानता हूँ, उससे भी मैं बाखबर हूँ। तो इस पूरे किस्से के अंदर कई इनामात हैं, लेकिन हम इसको एक ही इनाम गिन रहे हैं, यानी कि इसके अंदर आदम को खलीफा बनाने का फैसला और फिर तालीम अस्मा, अस्मा की तालीम देना, और फिर उसके बाद जो है वो फरिश्तों के सामने उनका इम्तिहान लेकर उनकी बर्तरी को जाहिर करना, ये सब सारी चीज़ें इनामात हैं। और इन सारे इनामात का ताल्लुक किससे है, वो जो पीछे कहा था कैफा तकफुरूना बिल्लाह, कि तुम फिर अल्लाह का कुफर तुम कैसे कर सकते हो जबकि अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर इंसानियत पर ये इनामात किए। चौथा इनाम ये है कि फिर फरिश्तों के जरिए जो है वो सजदा भी करवाया और फिर जो है वो तौबा की तालीम दी, फिर तौबा को कबूल किया, ये सारी चीज़ें जो है ये क्या है, ये चौथा इनाम के चौथे इनाम के ज़िम्मन में शामिल है। वाइस कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदमा, और जब हमने फरिश्तों से कहा कि इसजुदू लि आदमा, आदम को सजदा करो, फसजदू, तब फरिश्तों ने सजदा किया, इल्ला इबलीसा, मगर इबलीस ने सजदा नहीं किया, अबा, उसने इनकार कर दिया, वस्तकबरा, और उसने तकब्बुर किया, इनकार उसने क्यों किया, तकब्बुर की वजह से इनकार किया, और वो क्या तकब्बुर की क्या वजह थी कि खलक़तहू खलक़तनी मिन नारिन व खलक़तहू मिन तीन, अल्लाह ताला आपने मुझे आग से पैदा किया है और इसको आपने मिट्टी से पैदा किया है, तो मैं किस तरह इसको सजदा कर सकता हूँ। उसने समझा कि शायद आग जो है वो मिट्टी से ज़्यादा बेहतर है, हालांकि ये कयास भी उसका दुरुस्त नहीं था, मिट्टी के फवायद जो हैं वो आग के फवायद से ज़्यादा हैं, अगरचे आग के भी अपने फवायद हैं लेकिन मिट्टी के फवायद जो हैं वो आग के फवायद से ज़्यादा हैं। बहरहाल अबा, उसने इनकार किया, वस्तकबरा, उसने तकब्बुर किया, वकाना मिनल काफिरीन, और वो इनकार करने वालों में से था, अल्लाह ताला के इल्म में पहले से वो इनकार करने वालों में से ही था। वकुलना, हमने कहा, या आदमु, ए आदम, उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्नता, आप और आपकी बीवी, आप जन्नत में रिहाइश पजीर हो जाइए, वकुला मिनहा,
और इस जन्नत में से खाइए रगदन फराखी के साथ, फराखी के साथ खाइए, जहां से भी आप चाहें इस जन्नत के अंदर, जहां से भी जो भी चाहें आप उसको नोश फरमाएं, मजे के साथ खाएं। लेकिन वला तकरबा हादी शजरता, एक दरख्त है इसके करीब आपने नहीं जाना इरादतन, इरादतन और कसदन जानबूझ के आपने इस दरख्त के पास नहीं जाना। अगर आप जाएंगे तो फतकूना मिन अलिमीन, आप दोनों हो जाएंगे जुल्म करने वालों में से। अब ये इस शजरा से मना किया, इस दरख्त के पास जाने से मना किया दोनों को, लेकिन फअज़ल्लहुम अश्शैतानु अन्हा, फअज़ल्लहुमा फिसला दिया इन दोनों को, फअज़ल्ला फिसला दिया मा इन दोनों को, अश्शैतानु शैतान ने, अन्हा इस दरख्त की वजह से, इस दरख्त के सबब, दरख्त के मामले उसने, शैतान ने दोनों को फिसला दिया, फअखरजहुमा और निकलवा दिया, निकलवा दिया, अखरजहुमा का माना है निकाल दिया, निकाल दिया। लेकिन क्या शैतान ने निकाला है जन्नत से? नहीं, नहीं, नहीं। तो फिर माना क्या है? लेकिन निकलवाने का सबब कौन बना है? इब्लीस, शैतान बना ना। तो बाज दफा अरबी के अंदर ऐसा होता है, इसको हम अरबी में कहते हैं मजाज़े मुरसल, ये तो कहते हैं, यानी कि बाज दफा नस्बत ऐसी जात की तरफ की जाती है जो उस फेल का सबब बनी होती है। ठीक है, मतलब मैं कहता हूँ कि मिसाल के तौर पे, क्या मिसाल दी जाए, मैं कहता हूँ कि जी शहबाज शरीफ ने पुल बनवा दिया है, शहबाज शरीफ ने पुल बनाया है, ये पुल किसने बनाया है? ये शहबाज शरीफ ने बनाया है। तो क्या ये शहबाज शरीफ ने खुद जो है वो सात मिस्त्रियों के साथ लग के बनाया है? नहीं। तो फिर किस तरह बनवाया? यानी कि वो उसने हुक्म दिया है और वो सबब बनाया किसी चीज के बनने का। ठीक है, तो ये हम उर्दू जबान के अंदर भी ये उसलूब इस्तेमाल करते हैं, बल्कि हर जबान के अंदर ये उसलूब इस्तेमाल होता है। तो फअखरजहुमा, शैतान ने निकलवा दिया, निकलवा दिया, वो सबब बना उनके निकलने का। इस बात की समझ आ गई है? ये ऐसा बहुत है कुरान मजीद में। जी सर, समझ आ गया। हम कहते हैं अम्बतर रबीउल बकला, बहार ने सब्जा उगा दिया, बहार ने सब्जा उगा दिया। तो अब कोई अगर कहे कि आप तो काफिर हो गए क्योंकि बहार ने सब्जा कैसे उगा दिया, तो यहाँ पर बहार की तरफ जो निस्बत की जा रही है, क्योंकि बहार का आना जो है वो सबब बना सब्जे के उगने का। ठीक है, तो ये इसका ताल्लुक, इस बात का ताल्लुक बलागा के साथ। فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا, निकलवा दिया उन दोनों को, मिम्मा काना फीहि। जी पूछिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शेख साहब, एक सवाल पूछना था। कुलना और हमने कहा, ये तो अल्लाह ताला अपनी बात कर रहे हैं, इसमें मुतकल्लिम का जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ हुआ। जी जी, ताज़ीम के लिए, ताज़ीम, ताज़ीम के लिए। अच्छा, जज़ाकअल्लाह। जमा जो है, जमा का जो सीगा है, ये इसके कई कई मकासिद के लिए इस्तेमाल होता है। हमें ठीक है, ठीक है, जज़ाकअल्लाह। और उन मकासिद के मकसद जो है वो ताज़ीम, बल्कि ये आम है, ये बादशाह हजरात जो होते हैं ये भी अपने लिए हम का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ताज़ीम ही मुराद होती है। ये मतलब नहीं होता कि मैं भी बादशाह हूँ और मेरे साथ दो और बादशाह, मुराद क्या होती है? ताज़ीम मुराद होती है, ताज़ीम के। अच्छा जी, वकुलना, यहाँ पर तो अभी हम पहुंचे ही नहीं। फअखरजहुमा मिम्मा काना फीह, तो निकलवा दिया उन दोनों को किससे? उस जन्नत में जिसमें वो दोनों थे, उससे निकलवा दिया। वकुलना, और हमने कहा। अब यहाँ पर इस हिस्से के अंदर ना जन्नत से उतरने की इस्तेमाल करने लगा हूं मैं, जरा उसको समझ लें। गायत तकवीनी क्या होती है? गायत तकवीनी ये होती है कि यानी कि अल्लाह ताला ने उस मकसद के लिए ना उतारा तो नहीं है जमीन पे, लेकिन बिल आखिर उस मकसद तक लोग जो है वो पहुंच जाएंगे। ठीक है, यानी कि अल्लाह ताला के जो अल्लाह ताला का अमर होता है वो दो तरह का होता है, एक होता है तकवीनी और एक होता है तशरीई। तकवीनी और तशरीई। अब आप जो बीमार होते हैं या कोई फौत हो जाता है,
तो क्या ये अल्लाह ताला का तशरीही अमर है या तकवीनी अमर है? सही है, जो तकवीनी होगा ना, तकवीनी है। और जो अल्लाह ताला ने कहा है कि नमाज पढ़ो, ये कौन सा अमर है? ये तशरीही होगा, तशरीही अमर है। ठीक है, यानी कि एक है गायत तकवीनी, यानी कि अल्लाह ताला ने इस मकसद के लिए नहीं पैदा किया और इस मकसद के लिए नहीं उतारा, लेकिन इंसान जो है वो इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है आयत नंबर 32 के अंदर, 36 के अंदर सॉरी, गायत तकवीनी जिक्र हो रही है, और आगे जो है वो आयत नंबर 38 के अंदर गायत तशरीही जिक्र होगी, वहां पर पहुंच कर मैं फिर बताता हूँ इंशाल्लाह। अब देखिए, वकुलना, और हमने कहा इहबितू बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव, कि तुम उतरो, उतरो जमीन पर। एक दिन सवाल आया था मुझे, एक बहन ने पूछा था, गालबन सूरतुल बकरा वाली क्लास रमजान में थी, उसमें पूछा था कि यहाँ पर इहबितू क्यों कहा है। इहबितू ये तो जमा का सीगा है, ये तो जमा का सीगा है, और आदम और हव्वा ये तो दो हैं, इसका क्या जवाब हो सकता है? सर इसमें तमाम आले आदम और आद है ये। बिल्कुल, एक जवाब ये है कि आदम और हव्वा के जिमन में उनकी पूरी जुर्रियत जो है उसको खिताब है। एक और जवाब है, वो इबलीस को भी साथ उतारा। जी बारकल्लाह फीकुम, बारकल्लाह फीकुम, यही यही है कि या तो आदम हव्वा और इबलीस तीनों मुराद हैं, ठीक है, या फिर आदम और हव्वा के जिमन में उनकी सारी जुर्रियत और औलाद जो है वो मुखातब है। ठीक है, ये दोनों जवाब। वकुल नहबितु बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव, और हमने कहा कि अब जमीन पर उतरो, बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव, तुम्हारे बाज़ के लिए दुश्मन हो जाएंगे। देखिए, अल्लाह ताला ने जमीन पर इसलिए तो नाजिल नहीं किया कि आपस में इंसान दुश्मनी करें, लेकिन बिल आखिर नतीजा यही निकला। ठीक है, इंसान आपस में दुश्मनियां इंसानों की हो गई, तो इसको कहते हैं गायत तकवीनी। और वलकुम फिल अर्दि मुस्तकर्रुन, तुम्हारे लिए जमीन में ठहरना है, वमताउन इलाहीन, और फायदा उठाना है एक वक्त तक, एक वक्त तक फायदा उठाना है। तो ये जो जमीन और ये जो दुनिया है, ये हमारा आरजी ठिकाना है, ये हमारा आरजी ठिकाना है। तो ये जरूरी है कि इंसान का शौक अपने असल घर के साथ, अपने असल घर को इंसान भूले नहीं। तो असल घर कौन सा है? जन्नत, जहां से हम निकाले गए हैं, जहां से हम आए हैं, और कोशिश ये इंसान की हो कि उस घर के साथ जो है वो दिल लगा रहे, ताकि इंसान दोबारा उधर पहुंच सके। अच्छा, फतलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन फताबा अलैह, अब ये देखिए अल्लाह ताला का एक और इनाम है। फतलक्का आदमु मिन रब्बिही कलिमातिन, और याद किए आदम ने अपने रब से कुछ कलिमात, क्या जिनका तज़किरा सूरह आराफ के अंदर है। सूरह आराफ निकालिए आयत नंबर 23। قَالَ رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ। पाला, उन दोनों ने कहा, रब्बना, ए हमारे रब, ज़लमना अनफुसना, हमने अपनी जानों पर जुल्म कर लिया है, व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना, और अगर आपने हमारी मग़फ़िरत ना की और हम पर रहम ना किया, तो लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ठीक है, तो ये कलिमात है। तो ये देखिए, ये अल्लाह ताला के इनामात में से है। अल्लाह ताला ने तौबा के कलिमात भी सिखाए, तौबा के कलिमात भी सिखाए, फिर फताबा अलैह, फिर तौबा को कबूल भी कर लिया, ये भी अल्लाह ताला का इनाम है। इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, वो क्यों ना तौबा को कबूल करता, कि वो बहुत तौबा को कबूल करने वाला भी है, बहुत मेहरबान भी है। अच्छा जी, अब देखिए गायत तशरीही जिक्र होने लगी है। गायत तशरीही, कुलना, हमने कहा, इहबितु मिन्हा जमीआ, सारे के सारे इधर से उतर जाओ जमीन पर। अब गायत तशरीही क्या है? गायत तशरीही जमीन पर उतारने की, फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदा, अब अगर तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत आ जाएगी, यानी कि रसूल आ जाएगा, कुरान आ जाएगा, या कोई भी रसूल अगर तुम्हारे पास आ जाएगा, तो फमन तबिया हुदाया, तो जो कोई मेरी हिदायत की पैरवी करेगा, इत्तिबा करेगा, तो फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ना उन पर कोई खौफ होगा और ना ही कोई हुज़न होगा। ये है गायत तशरीही जमीन पर उतारने की। अब आपने देखा दोनों चीज़ों में फ़र्क है। ऊपर कहा कि इहबितु बाज़ुकुम लिबाज़िन अदुव,
زمین پر اترو تمہارا باز باز کا دشمن ہو جائے گا. جی پوچھئے. سر روایت تشریح یہ ایک دفعہ دوبارہ سمجھا دیں کیا ہوتی ہے. یعنی کہ جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اور جو کرنے کا حکم دیا ہے, جو کرنے کا حکم بھی دیا ہے اللہ تعالیٰ نے, ٹھیک ہے. واضح ہے. تو سر اس میں اور غایت تکوینی میں پھر کیا فرق ہے؟ دیکھیں آپ پہلے آپ اس کو اس مثال میں سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی بندہ فوت ہوتا ہے تو کیا اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر ہوتا ہے یا اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتا ہے؟ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے. حکم سے ہوتا ہے. اب ایک اللہ تعالیٰ کا حکم یہ ہے اور ایک حکم یہ ہے کہ نماز ادا کرو, زکات دو, یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے نا. جی سر. تو ان دونوں قسم کے حکموں میں کیا فرق ہے؟ ایک میں انسان کی اپنی اختیار ہے, ایک میں انسان کا اختیار نہیں ہے. ہاں اختیار نہیں ہے. اور جو نماز کا پڑھنا ہے یہ شریعت کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے, ٹھیک ہے, تشریع, اس کو ہم کہتے ہیں تشریع. اور اب زندگی اور موت کا معاملہ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ ہے, اللہ کا حکم ہی ہے, اللہ کا امر ہی ہے, لیکن وہ تکوینی امر ہے, ٹھیک ہے, اس پر انسان کا اختیار نہیں ہے. تو انسانوں کو زمین پر نازل کیا اور انسان آپس میں ایک دوسرے کی انہوں نے دشمنی شروع کر دی, آپس میں قومیں قبیلے بن گئے, آپس میں دشمنیاں ہو گئیں, جنگیں برپا ہوئیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے عین اس مقصد کے لیے زمین پر نہیں اتارا تھا, لیکن انسان جو ہے وہ اس نتیجے پر پہنچ گئے, اس نتیجے پر پہنچ گئے. لیکن جس مقصد کے لیے اتارا ہے وہ کیا ہے, وہ اس آیت میں ذکر ہوا ہے, آیت نمبر 38, آیت تشریح جس کو ہم کہہ رہے ہیں. اور وہ کیا ہے کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, کہ میری طرف سے ہدایت آئے گی, وہی آئے گی, رسول آئیں گے, کتابیں آئیں گی, فَمَن تَبِعَ هُدَايَ, تو جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, ان پر کوئی خوف اور کوئی حزن نہیں ہوگا. اور اس کے مقابلے میں دوسرا گروہ, وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, اور جو لوگ کفر کریں گے اور ہماری آیات کو جھٹلائیں گے, تو أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, یہ نتیجہ کیا نکلے گا بالآخر, یہ زمین پر اتارنے کے بعد غایت تشریح کو ذکر کیا, اور اب غایت تشریح جو ہے اس کے نتیجے میں لوگ دو گروہوں میں تقسیم ہو جائیں گے. ایک کون ہے؟ فمن اتبع ہدایا, والے لوگ جو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی اتباع کریں گے. اور دوسرے کو ہیں کون ہیں؟ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, والے لوگ, دوسرے قسم کے لوگ یہ ہیں. پہلے قسم کے لوگوں کا انجام کیا ہے؟ فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ ہی ان کو خوف ہوگا. خوف کا تعلق ہوتا ہے آنے والے وقت سے, اور حزن کا تعلق ہوتا ہے گزرے ہوئے وقت سے. تو جو لوگ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کی اتباع کریں گے, نہ انہیں ان کو مستقبل کا کوئی خوف ہوگا کہ ہمارے ساتھ قبر میں کیا ہوگا, ہمارے ساتھ حشر میں کیا ہوگا, ہمارے ساتھ پل صراط پہ کیا ہوگا, ہمارے ساتھ جو ہے وہ جنت یا دوزخ میں داخلے کے وقت کیا ہوگا. ولا هم یحزنون, نہ ہی ان کو اپنی گزاری ہوئی زندگی کے اوپر کوئی حزن ہوگا, ٹھیک ہے. یہ وہ ہے جو فرشتے بھی موت کے وقت بشارت دیتے ہیں. الذین تتوفاہم الملائکۃ, اس طرح وہ آیت ہے 24 بارے میں, کہ الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون, ٹھیک ہے. یہ اس کو فرشتے بشارتیں دیتے ہیں, خوشخبریاں دیتے ہیں. لیکن جو دوسرا گروہ ہے, والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, والا, ان کے لیے کیا ہے؟ اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. تو یہاں پر جو ہے وہ ہمارا پہلے حصے کا دوسرا باب مکمل ہو گیا ہے, میں انشاءاللہ دوبارہ سے لنک بھیجتا ہوں اور ایک دفعہ اس باب کا خلاصہ ہم دوہرا لیتے ہیں, اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ اگلا جو باب ہے اس کو ہم کل شروع کریں گے.